ये एक खास तरह के कीड़े की पॉटी है जिसे शायद आप रोज खाते हो। क्या? सही में, मजाक नहीं। दरअसल इस चीज को शेलैक कहते हैं, जो केरिया लाका नाम के कीड़े से मिलता है। ये छोटे छोटे कीड़े पेड़ों की टहनियों से रस चूसकर उसे पीछे से निकालते हैं, जो हवा के कांटेक्ट में आकर टाइट हो जाता है। फिर इस पॉटी को छान फटक कर बारीक पीसा जाता है। इसके बाद इसे कपड़े में भर के आंच पर गर्म करते हैं, जिससे ये पॉटी एक चिपचिपे तरल में बदल जाती है। इसे ही शेलैक कहते हैं। अब बात ये थी कि इसे खाते कैसे हैं। तो इसे मिठाइयों, टॉफियों और चॉकलेट जैसी खाने की चीजों पर चमक देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। किसी खाने के पैकेट पर अगर E904 लिखा देखो तो समझ जाना उसमें शेलैक है। यहाँ तक कि दवाइयों की गोलियों पर जो कोटिंग होती है वो भी इसी से होती है। इसके अलावा फर्नीचर पॉलिश, नेल पॉलिश और भी कई कॉस्मेटिक्स में ये इस्तेमाल होता है। मतलब जो चीज आपको चमकदार और प्रीमियम दिखती है वो असल में एक कीड़े की पॉटी का रिजल्ट होती है। जानकारी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब